हेलो, मैं हूँ नवीद। मैं आपको आज दिखाने जा रहा हूँ कि आपकी फ़ोन की बैटरी जो है ना स्लो चार्ज होती और जल्दी उतर जाती। इसका एक ही सलूशन है। आओ चलो दिखाता हूँ। हेलो, मैं हूँ नवीद। तो चलो दिखाता हूँ। ये देखिए अपना फ़ोन है। आप जितने भी ऐप्स करते हैं खोलते हैं, जैसे कि यूट्यूब खोलते यूज़ करते हैं, आप बैक को दबा देते हैं। फिर जैसे कि मान लीजिए सेटिंग बैक करते हैं। उसके बाद ऐसे ही समझ लिए 2-3 ऐप खोल लेते हैं आप। उसके बाद आप आपकी जो फ़ोन की बैटरी जो है ना जल्दी उतर जाती है। इसका एक ही सॉल्यूशन है, वो है आपके फ़ोन में ये बैकग्राउंड में आपके ऐप्स चलते रहते हैं, तो इसे क्लियर करना और अपने फ़ोन को क्लियर रखना और ये क्लियर और अपने फ़ोन को ये यहाँ पे चार्जिंग दिखाती है, आपको मालूम ही होगा 20 तक आते कि तब चार्जिंग लगा दिए। पूरे ख़त्म होने तक मत खेलीजिए, आपके फ़ोन की बैटरी ख़राब हो सकती। तो यही है आज की ट्रिक और मैं आपको थैंक यू।